हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर अर्पित जैन, स्पर्श वेलनेस क्लिनिक इंदौर से। और आज हमारे साथ माया जी जो कि बरेली से आए हैं। जी मैम, बताइए क्या परेशानी थी आपको? रीढ़ की हड्डी में गैप बताया था डॉक्टर ने। हाँ, और कब से थी परेशानी है? ये 2 साल से यही इलाज चल रहा है। हाँ? यहाँ और से उसके आपका पहले भी थी, तो जो 3 साल पहले से। हाँ 5 साल से परेशानी है हाँ। आपको। ठीक है, यहाँ पे आपका जैसे लिस्थेसिस कहलाती कंडीशन, और इनको कितने 2 साल पहले भी अपन ने इलाज किया था ना? हाँ, 2 साल से। तो अभी परेशानी आई थी, तो अभी 10 दिन का ट्रीटमेंट किया। और उसके बाद में अब कैसा है आपका? आराम है, थोड़ा पीठ में जरा वो दर्द है, बस कमर में। बाकी सब कुछ हाँ, बढ़िया ठीक है। है। पहले क्या क्या परेशानी आती थी आपको? जो हम पूरे पैर में दर्द था, हाँ और चलने में दम लगता था कि बैठ जाएं, लेट जाएं, 2 कदम नहीं चल पा रहे थे। हाँ, बहुत आराम है अब। अब चलना फिरना सब हाँ, चालू है सब आपका? चलना फिरना, अभी कितना काम करना सब कर सब रहे कुछ हैं। घर के काम सब। कर रहे हो? कितना चल रहे हो अभी आप? बहुत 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 मतलब कर कितना? रहे हैं। दिन भर चल रहे हैं। अच्छा। काम भी खूब कर रहे हैं। चलो ठीक है, आप संतुष्ट हैं ट्रीटमेंट से? जी। ठीक है, धन्यवाद।